अरे कुत्ता जी, आप इस समंदर के बारे में क्या कहना चाहेंगे? आपको मज़ा आ रहा है? ओ कुत्ता जी, इधर देख लीजिए ज़रा। वो पीछे से लहरें आ रही हैं, देखिए। मज़ा आ रहा है आपको? मौज है तुम्हारी तो, ना कपड़े उतारने, ना कपड़े पहनने, ना गीले होने का डर। आराम से पानी में पड़े रहो। देखो कितनी मोटी लहर आ रही है। अब तो उठ जाओ। चलो जी, मज़े करो।